Good morning everyone and welcome to the class. We are doing the revision of the chapter Fundamental Rights, and under this chapter we are discussing the last fundamental right, last but the most important, and it is right to constitutional remedy. And we have discussed in the previous class that this is the most important right among all the fundamental rights, because in the absence of this fundamental right, the other rights will become meaningless. They will have no use in the absence of this right to constitutional remedy, because it gives us the fundamental right to get remedy against violation of the fundamental right. If someone any individual or any organization, be it private or governmental organization or any organ of the government, if they are violating the fundamental right of any individual, then the individual has the right to get remedy. And how the person will get remedy? The person can move to the Supreme Court as well as to the High Court. Okay, and this is given under Article 32. We can move to the Supreme Court under Article 32, and we can move to the High Court under Article 226. And this right is these articles, Article 32 and 226, make the judiciary the protector of the fundamental rights of the people. The Constitution has assigned this responsibility to the judiciary to protect the fundamental rights of the people. Okay, and we have seen that if there is any kind of violation of the fundamental rights, then we can move to the court, and in that situation the court can issue special writs and special orders. And these special orders are known as writs. In his special orders ko hum writs kehte hain. To yahan par hum kya dekhenge ki jo hamari judiciary hai usko constitution ne 5 types of writs issue karne ki right diya hai. Isme jo pehla hai wo habeas corpus hai, then mandamus, prohibition, quo warranto, certiorari. Theek hai, ye 5 hamare writs है जो कि जुडिशरी इशू कर सकती है. वी हैव डिस्कस्ड अबाउट दिस रिट्स अंडर द चैप्टर जुडिशरी व्हेन वी वर डिस्कसिंग द रिट ज्यूरिस्डिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. इन दैट डिस्कशन आल्सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट दीज वेरियस रिट्स, बट आई एम जस्ट रिपीटिंग ऑल दीज थिंग्स एंड इट इज वेरी गुड फॉर यू कि so many times you are getting these materials, है ना. आप बार बार सुनोगे तो सुन करके ही चीज़ें जो हैं वो आपको याद हो जाएंगी. तो it's a very beneficial situation for you, है ना. So make use of it. It is my advice that you must make use of this situation, है ना. तो पहला जो रिट है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं हेबस कार्पस. अब ये हेबियस कॉर्पस क्या है? इट्स अ लैटिन वर्ड. एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस हेबियस कॉर्पस? द मीनिंग, लिटरल मीनिंग, इट्स ओनली लिटरल मीनिंग. द लिटरल मीनिंग ऑफ द टर्म हेबियस कॉर्पस इज टू टू हैव द बॉडी. ठीक है. एंड आई डिस्कस्ड अबाउट दिस व्हेन वी वर डिस्कसिंग द राइट अगेंस्ट अरेस्टेड पर्सन, है ना, राइट गिवन टू द अरेस्टेड पर्सन. तो जब हमने उस राइट को जब डिस्कस कर रहे थे तो उसी समय ये हेबियस कॉर्पस राइट के बारे में भी हमने डिस्कशन किया था. इसका मतलब ये होता है कि कोर्ट जो होती है वो ये ऑर्डर करती है कि जो अरेस्टेड पर्सन है उसको कोर्ट के सामने प्रेजेंट किया जाए फिजिकली. द अरेस्टेड पर्सन शुड बी प्रेजेंटेड बिफोर द कोर्ट फिजिकली, है ना. और जब कोर्ट, जैसे सपोज जो हमारे राइट्स मिले हुए हैं हमें, राइट्स अगेंस्ट राइट टू लिबर्टी जो है, उसमें क्या है कि अरेस्टेड पर्सन के लिए कुछ राइट्स दिया है कॉन्स्टिट्यूशन ने, सब गार्ड किया गया है अरेस्टेड पर्सन के राइट्स को, कि उनको अरेस्ट वारंट दिखा करके ही अरेस्ट किया जाएगा 24 आवर के अंदर,
जब भी अरेस्ट किया जाएगा तो 24 आवर के अंदर उनको नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के सामने प्रेजेंट किया जाएगा, है ना। तो ये सारे राइट्स तो उनको हमें मिले हुए हैं, बट अगर सपोज इन प्रोसेसेस को नहीं फॉलो किया जाता है तो उस केस में हम कोर्ट में क्या करेंगे, इस रिट के लिए वो करेंगे, फाइल करेंगे, पिटीशन फाइल करेंगे, है ना। और अगर कोर्ट इसको देखेगी मैटर को, उसको लगेगा कि हाँ ये मैटर जेन्युइन मैटर है, तो उस केस में जेन्युइन मैटर है ऑफ द वायलेशन ऑफ द फंडामेंटल राइट, एंड देन इन दैट केस द कोर्ट विल इशू दिस हैबियस कॉर्पस रिट, कि वो ये रिट इशू करेगी कि जिसको भी अरेस्ट किया गया है उसको कोर्ट के सामने प्रेजेंट किया जाए फिजिकली, है ना। ताकि ये इसलिए होता है, ये एक बहुत बड़ा सेफगार्ड है कि हमारे राइट टू लाइफ के लिए, राइट टू पर्सनल लिबर्टी के लिए, कि जिस पर्सन को अरेस्ट किया गया अगर उसको मजिस्ट्रेट के सामने नहीं पेश किया गया तो फिर उसको उसके साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ, इस हिसाब से ये हमें रिट मिला हुआ है, ठीक है। और जब वो पर्सन को, अरेस्टेड पर्सन को कोर्ट के सामने लाया जाता है तो जो कोर्ट होती है उस समय उसके हर मैटर पर डिस्कशन करती है, और कोर्ट जो होती है वो ये ऑर्डर कर सकती है, जब कोर्ट के सामने वो पर्सन को लाया गया है तो ये ऑर्डर भी कर सकती है कि उस अरेस्टेड पर्सन को छोड़ दिया जाए। क्यों क्यों छोड़ दिया जाए, क्योंकि जिस तरीके से उसको अरेस्ट किया गया या जिस ग्राउंड पे उसको अरेस्ट किया गया वो अनसेटिस्फैक्टरी थे या वो लॉफुल नहीं थे, लॉ के अकॉर्डिंग नहीं थे, ठीक है। तो जब भी इस तरह का मैटर कोर्ट के सामने आता है तो कोर्ट देखेगी कि किस तरीके से उसको अरेस्ट किया गया, अरेस्ट करने का मैनर क्या था एंड ग्राउंड क्या था, एंड इफ द कोर्ट फाइंड्स दैट द मैनर और द ग्राउंड ऑफ अरेस्टिंग द पर्सन वॉज अनलॉफुल और इट वॉज अनसेटिस्फैक्ट्री, देन द कोर्ट कैन सेट द पर्सन फ्री, ओके। तो ये है हमारा हैबियस कॉर्पस। इसके बाद जो दूसरा हमारा रिट हमें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे सुप्रीम कोर्ट को और हाई कोर्ट को, ये रिट इश्यू करने वाला दोनों का राइट है, सुप्रीम कोर्ट का भी है, हाई कोर्ट का भी है, ठीक है। तो मैंडमस है जो हमारा सेकेंड रिट है, ठीक है। अब ये मैंडमस जो होता है वो क्या होता है, ये होता है टू कमांड, किसी को ऑर्डर देना, ठीक है। ये ऑर्डर किस समय देने की जरूरत पड़ती है, व्हाट इज द नीड ऑफ इशूइंग दिस रिट। ये जो रिट होता है ये तब कोर्ट इशू करती है जबकि कोर्ट पाती है क्या कि एक पर्टिकुलर ऑफिस होल्डर जो है वो अपनी लीगल ड्यूटी को नहीं पूरा कर रहा है, ठीक है। एक कोई ऑफिस होल्डर है और वो जो ऑफिस होल्डर है वो अपनी लीगल ड्यूटी, जो उसको उस ऑफिस को होल्ड करने के कारण जो ड्यूटी उससे एक्सपेक्टेड है कि वो ड्यूटी ये करेगा, बट ही इज नॉट फुलफिलिंग दैट ड्यूटी, तो उस केस में उस पे उसके अगेंस्ट ये मैंडमस का रिट इशू होता है, जिसमें कि उसको ये कहा जाता है कि वो अपने राइट्स को, अपने जो भी उसके लीगल ड्यूटीज हैं उसको वो फुलफिल नहीं कर रहा है। तो अगर वो अपने लीगल ड्यूटीज को फुलफिल नहीं कर रहा है तो उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि जो इंडिविजुअल है उसके राइट का वायलेशन होगा, है ना। अगर वो अपनी लीगल ड्यूटी को फुलफिल नहीं करेगा तो उससे इंडिविजुअल के राइट्स का वायलेशन हो रहा है, तो इस राइट्स के वायलेशन को रोकने के लिए ये मैंडमस का रिट जो है वो इशू किया जाता है, ओके। तो ये तब होता है जबकि एक पब्लिक, एक पोस्ट होल्डर जो है, ऑफिस होल्डर जो है, वो अपनी लीगल ड्यूटी को फुलफिल नहीं कर रहा है, ठीक है। इसके बाद जो तीसरा रिट है हमारा, उस रिट का नाम है प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन का ये फर्स्ट है, ठीक है, ये सेकेंड है, थर्ड प्रोहिबिशन। अब ये प्रोहिबिशन से क्या हम मीन करते हैं, प्रोहिबिशन जो है वो जो रिट है वो एक हायर कोर्ट जो है, हायर कोर्ट कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे अगर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की हम बात करेंगे तो इन दोनों में हायर कोर्ट कौन होगा, सुप्रीम कोर्ट। अगर हम हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बात करेंगे, इन दोनों में हायर कोर्ट कौन होगा, हाई कोर्ट, है ना। तो जो भी बड़ी वाली कोर्ट है, उच्चतर, छोटे से जो बड़ा है,
ठीक है, जो उच्चतर न्यायालय है, जो हायर कोर्ट है, दैट हायर कोर्ट कैन इश्यू दिस रिट व्हेन अ लोअर कोर्ट हैज कंसिडर्ड अ केस गोइंग बियॉन्ड इट्स ज्यूरिसडिक्शन. द लोअर कोर्ट हैज नो अथॉरिटी to consider a particular case because that case was not under the jurisdiction of that court, but still the court has considered the case going beyond its jurisdiction. तो उस केस में जो हायर कोर्ट है वो ये रिट इशू करेगी प्रोहिबिशन का, टू प्रोहिबिट, रोकने के लिए कि आपका जो अधिकार क्षेत्र है उसमें जो मैटर्स आते हैं आप उसी को कंसिडर कर सकते हैं. यू आर नॉट कॉन्स्टिट्यूशनली एम्पावर्ड टू कंसिडर दोज केसेस विच आर बियॉन्ड योर ज्यूरिसडिक्शन. ठीक है, तो उस केस में कौन सा रेट इश्यू होता है, उस केस में जो रेट इश्यू होता है उसको हम प्रोहिबिशन कहते हैं. और ये हमेशा याद रखना कि जो प्रोहिबिशन, देखो मैंडामस किसके अगेंस्ट हो रहा था, ऑफिस होल्डर है ना, प्रोहिबिशन किसके अगेंस्ट हो रहा है, लोअर कोर्ट. ठीक है, ऑफिस होल्डर जो है उनके अगेंस्ट मैंडामस का रिट इश्यू हो रहा है जब व्हेन दे आर नॉट फुलफिलिंग देयर लीगल ड्यूटीज, एंड दिस प्रोहिबिशन इज इश्यूड बाय द हायर कोर्ट टू द लोअर कोर्ट व्हेन द कोर्ट इज कंसिडरिंग एनी केस बाय गोइंग बियॉन्ड इट्स ज्यूरिसडिक्शन. ठीक है, अब इसके बाद जो ये डिफरेंसेस जो है वो अगर समझते जाएंगे तो हमारा काम आसान हो जाता है. ओके, तो नेक्स्ट इसके बाद का जो रिट है उसका क्या नाम है, उसका नाम है को वारंट. को वारंट, ठीक है. अब ये को वारंट क्या होता है, को वारंट जो है वो तब इशू किया जाता है जबकि एक पर्सन जो है द पर्सन इज होल्डिंग एन ऑफिस. ठीक है, लेकिन क्या है कि वो पर्सन जो है उस ऑफिस को होल्ड करने के लिए जो एंटाइटलमेंट चाहिए वो नहीं है उसके पास, स्टिल ही इज होल्डिंग द पोस्ट. तो उस केस में क्या होता है कि जो कोर्ट होती है वो उस पर्सन के अगेंस्ट कौन सी रिट इशू करती है, को वारंटो की, और उसको को वारंटो की इशू रिट इशू करके उसको रोकती है कि वो उस ऑफिस का काम नहीं कर सकता है. ठीक है, तो ये उस ऑफिस होल्डर के अगेंस्ट होता है, दिस रिट इज अगेंस्ट दैट ऑफिस होल्डर हु इज नॉट एंटाइटल्ड टू होल्ड द ऑफिस. Okay, who is not entitled to hold the office, but still he is holding the office, and that is why this writ is issued against the writ of co warranto is issued against that public officer. Okay, or then by issuing this writ, the person is the office holder is restricted from acting as a डेट ऑफिसर, है ना, उस तरह जो काम आप कर रहे हैं वो काम करने से उनको रोक दिया जाएगा क्योंकि आप एंटाइटल्ड नहीं है उस काम को करने के. ओके, ये हो गया हमारा को वारंटो. अब जो फिफ्थ है वो किसके क्या है, वो है सर्टियोरारी. सर्टियोरारी क्या हुआ, टू सर्टिफाई. इसमें क्या होता है कि ये जो है ये भी कोर्ट जो है वो इसको ऑर्डर करती है एक लोअर कोर्ट को. ठीक है, ये यहां पर हमने देखा था प्रोहिबिशन में प्रोहिबिट कर रही थी, है ना, लोअर कोर्ट अपने जुडिशियरी से आगे चला गया तो उसको प्रोहिबिट कर रही थी. अब सर्टियोरारी में क्या हो रहा है कि जो कोर्ट है वो एक लोअर कोर्ट को या किसी भी अथॉरिटी को, कोई जरूरी नहीं है कि सर्टियोरारी सिर्फ कोर्ट को ही इशू किया जाए, किसी भी अथॉरिटी को भी इशू किया जा सकता है. किस लिए इशू किया जा रहा है, इट इज इशूड टू ट्रांसफर अ मैटर पेंडिंग बिफोर इट.
ठीक है, किसी भी लोअर कोर्ट के सामने में मान लो कोई मैटर पेंडिंग है, उस मैटर पे अभी वहाँ पर होना है, ट्रायल चलना है, या फिर किसी अथॉरिटी के सामने कोई मैटर है उस पर अभी डिसीजन लिया जाना है, तो उस जो मैटर उस अथॉरिटी के पास या कोर्ट के पास पेंडिंग है उसके ट्रांसफर किया के लिए ये इशू किया जाता है कि वो वहां से हटा करके किसी हायर कोर्ट या हायर अथॉरिटी को सौंप दिया जाए, बिकॉज जो लोअर कोर्ट यहाँ पर है या जो अथॉरिटी जहाँ पर वो मैटर पेंडिंग है वहाँ पर अगर उसकी सुनवाई होगी, अगर उस पर डिसीजन लिया जाएगा, तो दैट डिसीजन मे बी इन्फ्लुएंस्ड बाई द कल्प्रिट जिस पर चार्ज लगे हुए हैं। हम उसको कल्प्रिट नहीं कहेंगे, जिस पे चार्ज लगा हुआ है, क्योंकि जब तक चार्ज प्रूफ नहीं होता है तब तक हम किसी को कन्विक्ट नहीं कह सकते, है ना, तब तक वो इनोसेंट होता है। तो ऐसे सिचुएशंस होते हैं जिसमें कि हम क्या देखते हैं कि जो जैसे लोकल लेवल पे कोई छोटे किसी डिस्ट्रिक्ट में कुछ प्रॉब्लम आई, किसी तरह का वो क्राइम हुआ, क्राइम करने वाला क्या था कि कोई इन्फ्लुएंशियल पर्सन था लोकल लेवल पे। अब क्या होगा कि जो इन्फ्लुएंशियल पर्सन है लोकल लेवल पे वो क्या चाहेगा, वो ये चाहेगा कि मैटर को उसके फेवर में कर दिया जाए, अपने इन्फ्लुएंस को यूज़ करेगा, जो लोकल लेवल की कोर्ट्स हैं या लोकल अथॉरिटी जिसकी बात हो रही है उस पर उसका इन्फ्लुएंस चलेगा, क्योंकि वो उसी एरिया का है, उस एरिया का वो इन्फ्लुएंशियल पर्सन है, तो ऑब्वियसली उसका इन्फ्लुएंस चलेगा, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होगा, सोशल इन्फ्लुएंस होगा, इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस होगा। तो उस इन्फ्लुएंस से बचाने के लिए कई बार इस तरह की जरूरत पड़ती है, जबकि मैटर को लोअर कोर्ट से एक हायर कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया जाता है ताकि वहां पर उसका इन्फ्लुएंस न चल सके, दैट इज द मेन रीजन। तो ये चीजें जो है ये हमारे बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिट्स हैं जो कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को इशू करने का राइट होता है। तो यहाँ पर एक बार फिर से हम लोग देखेंगे कि जो अभी जिस को वारंटो की हमने बात की, ये को वारंटो जो है वो किसके अगेंस्ट इशू किया जाता है, एक ऑफिस होल्डर, ये भी ऑफिस होल्डर के ही अगेंस्ट इशू किया जाता है। ठीक है, ऑफिस होल्डर के अगेंस्ट ही इशू किया जाता है जब वो किसी पोस्ट को होल्ड करने के एंटाइटल्ड नहीं होता है, स्टिल वो होल्ड किया हुआ है तो। ठीक है, और यहाँ पर क्या था मेटामास में, जबकि वो उस लीगल ड्यूटी को नहीं कर रहा है जो कि उसको करना चाहिए तो। ठीक है, ये डिफरेंसेस माइन्यूट डिफरेंसेस है जो कि याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारा सर्टियोरारी है, सर्टियोरारी जो है इसमें क्या हो रहा है, ये इशू किया जा रहा है एक लोअर कोर्ट को। ठीक है, यहाँ पर भी देखिए प्रोहिबिशन यहाँ पर हमने डिस्कस किया, तो प्रोहिबिशन इज ऑल्सो अ रिट विच इज इश्यूड फॉर द लोअर कोर्ट, और सर्टियोरारी भी लोअर कोर्ट के लिए ही इशू किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या डिफरेंस है, जहाँ पर हमने देखा प्रोहिबिशन था वहां पर लोअर कोर्ट जो थी वो अपने जुडिशरी के आगे जाकर के काम कर रही थी, दैट इज वाई दैट एक्ट ऑफ द जुडिशरी वॉज टू बी द एक्ट ऑफ द लोअर कोर्ट वॉज टू बी रिस्ट्रिक्टेड, है ना। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि सर्टियोरारी में जो लोअर कोर्ट है वहां से मैटर को ट्रांसफर किया जा रहा है किसी हायर कोर्ट के पास। ठीक है, तो ये हमारे 5 रिट्स हैं, और यही रिट्स जो है वो इशू करती है जुडिशरी इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द पीपल। ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि क्या हमारी कंट्री में सिर्फ जुडिशरी ही है विच प्लेज द रोल ऑफ द प्रोटेक्टर ऑफ द फंडामेंटल राइट, क्या फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने वाला कुछ और भी है, कोई और भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई और भी चीज है? यस, देयर आर, इट्स नॉट कि ओनली द जुडिशरी हैज दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी, और सिर्फ जुडिशरी ही ये काम करती है, ऐसी बात नहीं है। इस तरह के बहुत सारे कमीशन्स हैं, जैसे नेशनल कमीशन ऑन माइनॉरिटीज़ हैं, देन नेशनल कमीशन ऑन वुमेन है, नेशनल कमीशन ऑन शेड्यूल कास्ट है, देन नेशनल कमीशन ऑन शेड्यूल ट्राइब्स, इस तरह के बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं जिनका यही काम है कि जिसके लिए वो है, जैसे अगर नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर वुमेन है तो दैट नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है तो दैट कमीशन विल वर्क फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द वुमेन ऑनली।
है ना, इस तरह से जो नेशनल कमीशन ऑन माइनॉरिटीज है वो माइनॉरिटीज के राइट्स को प्रोटेक्ट करेगी, जो एससीज के लिए वो एससीज के राइट्स को प्रोटेक्ट करेगी। तो इस तरह के बहुत सारे जो हैं वो हमारे यहाँ बने हुए हैं, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, दीज आर नॉट कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन, कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर इनका ग्रोथ हुआ है, ठीक है। और इसके अलावा एक जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारा इस ये रोल प्ले करता है प्रोटेक्टर ऑफ द फंडामेंटल राइट, वो है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। दिस इज नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है वो इस काम में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बिकॉज व्हाट वी फाइंड दैट फंडामेंटल राइट्स आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर अस, है ना। वी कैन नॉट थिंक ऑफ अ डिग्निफाइड ह्यूमन लाइफ इन द एब्सेंस ऑफ फंडामेंटल राइट, बट वॉट इज इम्पॉर्टेंट दैट दीज शुड नॉट बी ओनली देयर इन द कॉन्स्टिट्यूशन, वॉट इज रिक्वायर्ड दैट दीज राइट्स मस्ट बी इम्प्लीमेंटेड। इम्प्लीमेंटेशन इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट, बाई मैंसनिंग द राइट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट गारंटी अस द राइट, है ना। बस मेंशन कर देने से हमें उस राइट की कोई गारंटी नहीं मिल जाती है, राइट तब हमें मिलेगा जबकि उसका एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन होगा। और इसी पर्पस से हमारी जो गवर्नमेंट है उसने टाइम टू टाइम कई सारे एफर्ट्स किए, और उसी में से एक एफर्ट है नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का। और जब हम राइट्स की बात करते हैं, जब हम राइट्स के वॉयलेशन की बात करते हैं, तो जो हमारे सामने सबसे इम्पॉर्टेंट जो सेक्शन होता है जिसका कि राइट्स का एक्सप्लॉयटेशन होता है, जिसके कि राइट्स का वॉयलेशन होता है, वो है हमारा वीकर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, जिसके अंदर पुअर आते हैं, इलिटरेट हैं, देन वुमेन हैं, माइनॉरिटीज हैं, सो कॉल्ड लोअर कास्ट ऑफ द सोसाइटी है, चिल्ड्रेन है। तो इस तरह के जो ग्रुप होते हैं, यही वो ग्रुप होते हैं जिनको जिनका की राइट्स का वॉयलेशन होता है, मोस्ट ऑफ द केसेस यही होता है। हमेशा जो भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी वीकेस्ट है उसके साथ ही ये चीजें ये सब कुछ होता है, ठीक है। तो अब हम क्या देखते हैं कि इनकी राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। जुडिशरी इज देयर, लेकिन उसके साथ साथ और भी कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस काम को कर रहे हैं। सो देयर आर मेनी इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस लाइक पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टीज, देन पीपल्स यूनियन फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स। इस तरह के बहुत सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो काम कर रहे हैं इस दिशा में, जैसे पीपल्स इट्स पीपल्स यूनियन फॉर डेमोक्रेटिक राइट, तरह से एक और ऑर्गेनाइजेशन है लाइक पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टी। पीपल्स यूनियन फॉर सिविल लिबर्टीज हैं, पीपल्स यूनियन फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स हैं, दीज आर द इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन विच आर वर्किंग फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द पीपल। लेकिन इन सब के में अगर हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक एफर्ट देखेंगे जो कि गवर्नमेंट की तरफ से आई, ये तो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि लोगों ने बनाया, प्रबुद्ध लोग जिनको हम कहेंगे, द एनलाइटेंड पीपल, द इंटेलिजेंट क्लास
जो सोशल इश्यूज जिनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्होंने इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को बनाया था। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एफर्ट हुआ इन द ईयर 1993 व्हेन दिस नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन केम इनटू एग्जिस्टेंस। इट वाज सेटअप बाय द गवर्नमेंट ओनली। तो गवर्नमेंट ने इस नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को सेटअप किया। इसमें क्या होता है, एक चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट के जो फॉर्मर चीफ जस्टिस होते हैं वो इसके मेंबर होते हैं। इसके अलावा फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट एंड टू अदर मेंबर्स, जो कि जिनको ऐसे मेंबर्स जिनको कि ह्यूमन राइट्स के बारे में नॉलेज होता है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होता है, वो इसके मेंबर होते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये एक बहुत ही पावरफुल कमेटी है, पावरफुल कमीशन है, क्योंकि अगर इसके मेंबर्स को हम देखें तो इसमें एक मेंबर जो है वो कौन है, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, फॉर्मर चीफ जस्टिस जो रहा हुआ, फॉर्मर CJI चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उसको मेंबर रखा गया है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के एक फॉर्मर जज को मेंबर रखा गया है। देन किसी हाई कोर्ट के फॉर्मर चीफ जस्टिस को रखा गया है मेंबर। दो ऐसे लोगों को मेंबर रखा गया है जिनको कि नॉलेज है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है ह्यूमन राइट्स के रिगार्डिंग। तो ये कमीशन जो है वो काफ़ी पावरफुल कमीशन है, और इसका जो फंक्शन है उसमें हम यही देखते हैं कि ये जो इसका मेन फंक्शन तो यही है कि लोगों के ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना। ह्यूमन राइट्स आर, व्हाट आर ह्यूमन राइट्स? ह्यूमन राइट्स वी हैव डिस्कस्ड इट सो मेनी टाइम्स। ह्यूमन राइट्स, हम इंसान हैं, है ना, वी हैव टेकन बर्थ एज अ ह्यूमन बींग, एंड बिकॉज ऑफ बीइंग ह्यूमन वी नीड अ डिग्निफाइड लाइफ। वी कैन नॉट लिव अ इनडिग्निफाइड लाइफ लाइक एनिमल, है ना। हमारी लाइफ में एक डिग्निटी का होना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, कंपल्सरी हो जाता है। अगर हम ह्यूमन लाइफ लीड करना चाहते हैं तो हमें डिग्निटी चाहिए, और ये डिग्निटी हमें कहाँ से मिलती है, ये डिग्निटी हमें राइट्स से मिलती है। तो वो राइट्स जो हमें एक इंसान के रूप में जीने के लिए इम्पॉर्टेंट होते हैं, जो जो वो राइट्स जो हम, जिनके बिना हम एक इंसान की डिग्निफाइड लाइफ नहीं लीड कर सकते हैं, दीज राइट्स आर नोन एज ह्यूमन राइट्स। और ह्यूमन राइट्स में भी वही सारे हैं, जैसे हमने देखा ना, राइट टू लाइफ है, राइट टू लिबर्टी है, उसके अंदर जो छोटे छोटे राइट्स थे, राइट टू मूवमेंट, राइट टू रिसाइड एंड सेटल एट एनी प्लेस ऑफ द कंट्री, देन राइट टू असेंबल, राइट टू मेक यूनियंस, ये सारे राइट्स इसमें आते हैं। तो ह्यूमन राइट्स और फंडामेंटल राइट्स में देयर इज नो सच डिफरेंस। ठीक है, तो ये जो राइट्स हम देख रहे हैं, इसका मेन फंक्शन क्या है, जो ह्यूमन राइट्स कमीशन, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की जिस की बात करें, जो कि 1993 में गवर्नमेंट ने सेटअप किया, इसका मेन फंक्शन क्या है? मेन फंक्शन है लोगों के राइट्स को प्रोटेक्ट करना। उनके राइट्स का अगर वायलेशन होगा तो ये फिर कमीशन जो है वो एक्टिव हो जाती है। अब ये कमीशन जो है वो किस तरह से काम करती है, ये इंक्वायरी कर सकती है अपने खुद के इनिशिएटिव पे। इसको खुद ऐसा लगता है कि कहीं पर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है तो ये अपने इनिशिएटिव पे वहां पे काम करना स्टार्ट कर सकती है, या फिर कोई किसी भी तरह से कोई भी अप्रोच कर सकता है, पिटीशन जो है इसके सामने वो प्रेजेंट कर सकता है, अगर कहीं पर इसको किसी को भी लग रहा है कि ह्यूमन राइट का वायलेशन हो रहा है तो, या फिर कोई विक्टिम है, ठीक है, वो विक्टिम भी अपने ह्यूमन राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए पिटीशन फाइल कर सकता है, या फिर विक्टिम के बिहाफ में कोई और भी कर सकता है। ठीक है, तो तीन चीजें हैं, एक तो ये खुद इनिशिएटिव ले सकती है, अपने इनिशिएटिव पे इंक्वायरी करेगी कि कहीं पर पर्टिकुलर जगह पे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। दूसरा काम क्या करेगी, दूसरा काम ये करेगी कि ये देखेगी कि दूसरा क्या रास्ता है इसका इंक्वायरी का, कि जो विक्टिम है, ठीक है, विक्टिम जो है वो खुद पिटीशन फाइल करे कि हमारे साथ हमारे फंडामेंटल राइट्स, ह्यूमन राइट्स, मानवाधिकारों का हनन हो रहा है, वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की वो पिटीशन फाइल कर सकता है, या फिर विक्टिम के बिहाफ में कोई तीसरा दूसरा आदमी, ठीक है, ये इस पिटीशन फाइल कर सकता है। तो इस तरह से जब भी पिटीशन इसके पास आएगी, खुद के इनिशिएटिव पे भी कर सकती है, तो इंक्वायरी करेगी, ठीक है, और जब ये इंक्वायरी करेगी उसमें ये बहुत सारी चीज़ों को देखेगी उसके अकॉर्डिंगली कि कहाँ पर क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और इस क्रम में वो काफ़ी कुछ करती है, जैसे जेल्स की भी विजिट करती है, बिकॉज हमने देखा कि हमारे यहाँ अंडर ट्रायल्स की कंडीशन कितनी पुअर कंडीशन होती है, और इस
अंडर ट्रायल्स की पुअर कंडीशन के कारण ही PIL जैसी चीज़ जो है वो स्टार्ट हुई. तो अंडर ट्रायल्स के भी राइट्स को सेफगार्ड करना ये हमारी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट राइट हो जाता है. तो वो जेल्स में विजिट करती है, इनमेट्स के कंडीशन को देखती है एंड इस तरह की रिसर्च करना कि कैसे एक सोसाइटी के अंदर ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, कैसे ह्यूमन राइट्स को प्रमोट किया जाए, उसके लिए वो रिसर्च कंडक्ट करवा सकती है. इस तरह के नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की तरफ से इस तरह के रिसर्चेस होते हैं इन द फील्ड ऑफ ह्यूमन राइट्स. ठीक है, तो ये सारे जो हैं ये इसके इम्पॉर्टेंट फंक्शन है एंड वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन रिगार्डिंग दिस इन द नेक्स्ट क्लास.